हेलो फ्रेंड्स, ये रहिला साइन। तो यार हेड रु गोटे नॉइज आसूची। खटखट साउंड आसूची। तो टेंसलर रो टेंशन कमी जाइछि। तो याकू आज टेंसलर को चेंज करवानी, याकू एडजस्ट करके ठीक करवा। टेंसलर को खोलिकी पूरा बाहर को नहीं आसचे। यार टेंसलर रो स्प्रिंग टी लूज हो जाइछि। याकू पुराणा रे ही एडजस्ट करवा। सेति पे ए स्प्रिंग को टिके काटी देवा। तो याकू बेंड करके कटिंग कर दीजिए। तो ये कंप्लीट हो गला। टेंसलर को कंप्लीट फिटिंग कर देले। एबे चलंतु स्टार्ट मारिकी देखिबा। तो एबे स्टार्ट हो जाइछि। आउ से साउंड नाही।